चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। इस दिल पे लगा के ठेस, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए, जहाँ तुम चले गए। इसी शांति बनाए रखे, नहीं कहते नहीं। सभी से निवेदन है, पूरा मेरा निवेदन है। हाँ, सभी समाज से जिसे निवेदन है, व्यवस्था में सहयोग प्रदान करें, आराम के साथ में पुष्पांजलि करें। पूर्ण समाज, चाहे उसमें हिंदू समाज के अलावा हमारा पूरा समाज भी यहाँ पर पधारे। मैं उनका भी, मीमा जी और पप्पू जी के परिवार की ओर से, मोची समाज की ओर से तहे दिल से, हृदय की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूँ। इसी तरह घटना से जुड़े हुए हैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद अर्पित करता हूँ, बहुत आप सबका आभार व्यक्त करता हूँ। अब देवराज की आत्मा को शांति मिले, इसके लिए हम सब अपने अपने स्थान पर बैठे हुए गायत्री मंत्र 11 बार गायत्री मंत्र का जाप करेंगे, 11 बार गायत्री मंत्र का जाप करेंगे अपने अपने स्थान पर बैठे हुए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य शांति शांति। उदयपुर शहर के मेरे सभी भाइयों और बहनों, हमारे हर एक परिवार का हमारा अपना बच्चा आज हमारे बीच नहीं है। सिर्फ यही प्रार्थना कर सकते हैं कि भगवान इस बच्चे के माँ बाप को, भाइयों को, बहनों को सब्र दे, सहन शक्ति दे, और हम सब उदयपुर के सभी समाज के लोग हम आपके साथ हैं। पिछले 5 दिनों से हमारे हर एक के घरों में
खास करके हमारी महिलाओं की आंखों में आंसू थे। इस बच्चे का फोटो देखकर ही आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऐसी दुखद घटना उदयपुर में फिर न हो। हम सब मिलकर के इसका प्रयास करें और उदयपुर शहर जो अपना शहर है, जो सांप्रदायिक सौहार्द का शहर है, जो भाईचारे का शहर है, ये हमेशा बना रहे। ओम शांति। युवा देवराज की श्रद्धांजलि सभा में पधारे समस्त उदयपुर के नागरिक भाइयों बहनों, घटना बहुत दुखद है। जिस तरह से चिकित्सा, जिस तरह से प्रशासन और जिस तरह से उदयपुर के सर्व समाज ने जो सहयोग दिया है, जो धैर्य रखा है, जो इस घटना के जुड़े लोगों को सजा दिलवाने का जो एक प्रयत्न किया है प्रशासन के द्वारा, उन सब के प्रति आभार और आप सब श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए आए। समस्त नागरिक बंधु माताओं में जो इस प्रकार की घटना पूर्व में हमारे को विदित है, कन्हैयालाल की हत्या हुई और वह ज्वाला समाप्त ही नहीं हुई कि यह दूसरी घटना हुई है। हम सब के लिए इस बात को और इस प्रकार की घटना को उदयपुर में होना सभी के लिए चिंता का विषय है और प्रशासन ने जिस प्रकार की देवराज की और इलाज के दौरान सभी प्रकार की व्यवस्था की है, उदयपुर समाज ने भी सभी प्रकार के यत्न प्रयत्न किए, किंतु हम बचा नहीं सके। मैं तो यही प्रार्थना करता हूँ कि इस प्रकार की घटना पुनः न हो। इस प्रकार के वारदात क्यों हुए, कैसे हुए, नहीं हो, इस ओर हमारा ध्यान प्रशासन का, समाज का और सभी का हो, ताकि इस उदयपुर शहर की जो पुरातन स्थिति है वह हम बनाए रखें। मैं संपूर्ण संगठन की ओर से देवराज की आत्मा को ईश्वर अपने चरणों में स्थान दे तथा परिवार को संबल दे, यही प्रार्थना करता हूँ। ओम शांति। वास्तव में ये अवसर बहुत ही विचित्र है कि कल एक जब अपन सब लोगों ने सुना एक उस बालक का वीडियो जो देशभक्ति से ओतप्रोत था और भारत के बारे में धारा प्रवाह रूप से बोल रहा है बच्चा, और आज वो बोली शांत हो गई। विश्वास ही नहीं हो रहा है कि वो अचानक से आवाज़ कहाँ गई और आज वो छोटा सा बच्चा हमारे बीच में नहीं है। बस मैं तो इस अवसर पर ईश्वर से यही प्रार्थना करती हूँ कि उसको मोक्ष प्रदान करे और परिवारजन, बहुत बड़ी दुखद वेला है, इसको सहन करने की ईश्वर उनको शक्ति दे। और आप सब लोगों ने, पूरे शहर ने, प्रशासन ने, सरकार ने, सभी उदयपुर शहर के बच्चे ने, हिंदू समाज के बच्चे ने और सभी समाज के जो अपने आप को मानते हैं कि मैं हिंदू हूँ, इस देश के अंदर रहता हूँ, यह मेरी मातृभूमि है, उन्होंने जो सहयोग किया है उसके लिए हम सब एक राष्ट्र के रूप में अपन खड़े हों और आगे किसी की हिम्मत ना हो कि इस तरह से छोटे बच्चे की कोई निर्मम हत्या कर पाए। बस यही आज उसके प्रति अपनी हार्दिक श्रद्धांजलि भी होगी और पुष्पांजलि भी होगी। सेवागुण परिवार और पधारे हुए उदयपुर से सभी इस संवेदना की घड़ी में नागरिक बंधु, आखिर 3 दिन के संघर्ष के बाद देवराज हमारे बीच से चले गए। देवराज का जाना और जाने के बाद जो संदेश समाज को देकर गए, देखा जाता है कि ये बच्चा पूरे समाज के भविष्य को आगे कहीं न कहीं संभालने वाला था। ये हिंदू समाज का भविष्य था। इसकी पुराने वीडियो और उसके जिस प्रकार का विद्यार्थी रहा है स्कूल में, उन सबको देखकर लगता है कि हमारे बीच से भविष्य का होनहार आने वाले समय का भविष्य चला गया। निश्चित सबके लिए बहुत दुख की घड़ी है और
ईश्वर ऐसे दिवंगत आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान दे, इतना कहूँगा। लेकिन कन्हैयालाल जी की हत्या के बाद ये दूसरी घटना है जो हमें पूरे समाज को झकझोर रही है, और दोनों घटनाओं में कहीं ना कहीं समाज टूटा है। तो समाज को यह भी विचार करना चाहिए कि आने वाले किसी भी भविष्य में इस प्रकार की कोई घटना नहीं घटे। प्रशासन से भी मैं मांग करूँगा सभी बंधु और मंच पर यहाँ विराजित सभी परिवारजन, हम सबके लिए एक वेदना की घड़ी है कि हम सबके मन में असहनीय दुख है कि आज स्वर्गीय देवराज हमारे बीच में नहीं रहा। वो हंसता खेलता एक प्यारा बच्चा था। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब हमारा लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव था, इसकी छुट्टियां थी, देवराज हमारे साथ में इसकी हमने कॉलिंग सेंटर लगाया था, तो उसमें कुछ बच्चे और कॉलेज की लड़कियां कॉल करते थे। इसकी छुट्टियां थी, इसने कहा दीदी के साथ मैं भी आऊँगा। वो सबसे नटखट और शरारती बच्चा था, सबकी आंखों में इतना लुभावना था। फर्स्ट सीट पे बैठा था। एक दिन मुझे कहा मैं भी कॉल करूँगा। उसने अपने पन्ने 4 पन्ने हम देते थे, थोड़ी देर में खत्म करके सबको कॉल लगाकर सबको मस्ती कराता, और हम उसको बोलते थे तो सबको डिस्टर्ब कर रहा है, हंसी मजाक करता रहता था। मतलब इतना प्यारा बच्चा था, और आज विश्वास नहीं हो रहा है हमारे बीच में से चला गया। उसके स्कूल की दिनचर्या में ये था कि वो सबसे पहले वहाँ पर प्रार्थना सबको बुलवाता था, जो अपनी हिंदू प्रतिज्ञा होती थी वो करवाता था, उसको सारी चीज़ें कंठस्थ थी। वो डेली एक शिवलिंग है वहाँ बना हुआ शिव जी का, वहाँ पर जल चढ़ाता, और आस पड़ोस की सभी महिलाएं ये बोलती थी कि यार देखो देवराज को इसकी तरह जल चढ़ाओ, और हमें नहीं मालूम था कि भगवान इसको इस तरह से हमारे बीच में लेगा। मैं यहाँ उपस्थित सभी जन से कहती हूँ, और हमारे सम्मानित सभी जनप्रतिनिधि एक ही निवेदन करती हूँ कि संविधान और कानून में जो संशोधन हो सके उसे कराएं, और अपराध की क्रिया को देखकर उसके अकॉर्डिंग सजा का प्रावधान हो। ओम शांति, ओम शांति। समस्त देवराज के परिवारजन, बंधु भाई, सम्मानीय साधु संत, मैं कह सकता हूँ कि हम सब इसमें विश्वास करते हैं कि कर्म शक्ति के आधार पर व्यक्ति जन्म से नहीं कर्म से महान होता है। परंतु इस नन्हे बालक ने इस बात को साबित कर दिया कि एक 15 साल के अपने व्यक्तित्व में जिस ताकत और शक्ति के साथ उसने जीवन जिया, और जिस षड्यंत्र का वो शिकार हुआ है उसका तो हमें अफसोस है, परंतु वो बालक भी किसी एक बहुत बड़े कर्म योद्धा के रूप में हम सब के बीच से गया है। इस घटनाक्रम के प्रारंभ से अंत तक हम सब और एक विशेष टीम बना करके 15-17 कार्यकर्ता, जिसमें सभी प्रशासन के भी कर सकता हूँ, स्वास्थ्य सेवा के भी कर सकता हूँ, जनप्रतिनिधि कर सकता हूँ, सब ने निरंतर 5 दिन तक लगातार, क्योंकि किसी तरह की भ्रांति न रहे, प्रत्येक निर्णय को सामूहिक रूप के करने के बाद अगला चरण उठाया है, और मिनट टू मिनट माननीय मुख्यमंत्री जी से इसको अवगत कराया, और जो भी सहायता हो सकती थी, प्रयास होते थे, वो सब किया है। परंतु आज हम लाचार हैं, विवश हैं, पर एक यक्ष प्रश्न निश्चित रूप से इस मेवाड़ के लाडले बेटे देवराज ने हम सब के बीच में छोड़ दिया है कि कब इस पर विराम होगा। इसके विराम की आवश्यकता भी है, कठोर कदम की भी आवश्यकता है, और हम सब के मन में पीड़ा है कि इसको कठोर से कठोर सजा मिले, किसी प्रावधान की तरह बचे जिससे समाज पे और मानवीय मूल्यों पर कलंक। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि दिवंगत परिवार को ये व्रतपात सहन करने की शक्ति प्रदान करे, और देवराज की आत्मा को शांति प्रदान करे। देव के नागरिक बंधुओं, वागड़ और मेवाड़ के पधारे वाले जनप्रतिनिधि, जो कि इस बालक के रिश्तेदार हैं, दुनियाओं, मामा, और यहाँ ये बहुत दुखद घटना है, और आगे ये घटना न घटे, क्योंकि हमारे कुछ
कानून में अगर प्रॉब्लम है, समस्या है, मेरा को लगता है कमजोरी है कि जिस तरह वो तारीख पे तारीख और अदालत पे अदालत ये चलती रहती है। आज भी अगर आपने अखबार में पढ़ा होगा तो अजमेर का जो किस्सा था 32 साल के बाद उसका निर्णय हुआ। तो क्या ये निर्णय आज वहाँ पर जो पहले घटना घटित थी 32 साल पूर्व वो रुक सकेगी क्या? इसी तरह आज हम देखें तो कन्नड़ा का जो केस था आज तक चल रहा है, जबकि सब स्पष्ट है कि वहाँ पर उन्होंने इसको मारा, इसकी गर्दन काटी, वो किया और कुछ नहीं हुआ। अभी तक जो है वो वहाँ पर जो है जेल में बैठे हुए बिरयानी खा गए हैं। इसी तरह आज जो हमारे इस देवराज के केस में हुआ है, अब इस बारे में सरकार से और जनप्रतिनिधि से जो कि इसको कानून बनाने वाले हैं, इस चीज़ को देखें कि लिखोना कहाँ पर है और कैसे त्वरित जांच होकर के खाली वो फास्ट कोर्ट एक नाम दिया और वो फास्ट कोर्ट में हमें कोई एक्सप्रेस कोर्ट होनी चाहिए कि डेली सुनाई करे और सुंदर निर्णय करे और तारीख न डाले, कोर्ट पे कोर्ट न बदले। अदरवाइज ये कहते हैं कि साहब अभी तो सेशन में जाएगा, फिर वो हाई कोर्ट में जाएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, फिर राष्ट्रपति के पास अपील होगी, फिर वापस और कोई सुनवाई होगी। इस तरह करने से तो ये शिक्षित होगी नहीं। तो ये हमको सब जनप्रतिनिधियों को और जनता को ये आवाज़ उठानी चाहिए कि इन केसेस के अंदर जिसमें स्पष्ट लगता हो कि ये कानून लग रहा है तो उसके अंदर त्वरित जांच और उसका वापस निर्णय होना चाहिए। ये मैं करता हूँ। आज के इस जवान यहाँ पर पधारे हुए वागड़ के और मेवाड़ के जो इनके जनप्रतिनिधि हैं और इनके परिवारजन हैं, ये सब पधारे। इनके लिए हमारी इतनी शुभकामना है कि हम इन पर कोई शौक प्रदर्शित कर ही नहीं सकते। हम आँख से हाथ में बात नहीं कर सकते हैं। तो हम ऐसा करें कि ईश्वर से यही प्रार्थना करें कि देवराज की जो आत्मा है वो एक तरह से मोक्ष में प्राप्त हो गए। और वैसे भी अपने यहाँ पर हिंदू पद्धति के अंदर तो जो अमावस और पूर्णिमा की जिसकी डेथ होती है वो एक डायरेक्टली मोक्ष में प्रवेश करता है, तो वो तो उसके लिए ठीक है, पर हम लोगों के लिए बड़ी कठिन परिस्थिति है और परिवार के लिए बहुत है। हम वापस ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि परिवार को संबंध प्रार्थना प्रदान करे और एवं ये हमारी जो है एक तरह से शुभकामना। ओम शांति शांति शांति। इसी बात को आगे लेते हुए मैं शासन और प्रशासन से निवेदन करना चाहता हूँ, ये नाबालिग का चक्कर नहीं देखते हुए जिस जघन्य अपराध का जो दोषी है उसको सख्त से सख्त सजा मिले, और मैं इस मंच के माध्यम से कहता हूं उसको फांसी की सजा मिले, ऐसे में निवेदन पुलिस से एक बाथरूम चेहरा जिसके मन में राष्ट्र के प्रति भावना और अपने मन में संस्कृति के प्रति एक ऐसी भावना को जब उसका वक्तव्य सुना तो मन को झकझोर देता है। मैं इस अवसर पर भैया देवराज के लिए ही कामना करना चाहता हूँ, प्रभु के चरणों में यही निवेदन करना चाहता हूँ। एक ऐसे मासूम दिखाने वाला भारत का भविष्य था, समाज का भविष्य था, उसको अपने चरणों में सद्गति प्रदान करें। ओम शांति शांति शांति। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। दुख पाया नहीं कभी कोई, कभी न कभी दुख पाना पड़ा, पछताया नहीं अपने जीवन में, किसी न किसी समय पछताना पड़ा। इस जग में ऐसा फूल खिला भी नहीं है खिल करके जिसे न मुरझाना पड़ा। विधि का ये विधान रहा, जिसे आना पड़ा उसे जाना पड़ा। पर गीता में कृष्ण कहता है वांसांसी जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णामि। पुराने कपड़े को जैसे शरीर बदल लेता है, ऐसे जीवात्मा इस पुराने शरीर को बदल लेता है। हे कृष्ण, इस देवराज के शरीर में तो पुराना क्या कारी भी नहीं लगी थी, फिर क्यों बदलना पड़ा? तो कृष्ण शायद कुरुक्षेत्र से ये संदेश देगा कि इस देश के अंदर, इस देश की
न्याय नहीं है। 32 बरस तक फैसला नहीं होता, जुर्म कबूल हो जाता है, आज पकड़ा जाता है, कल सारा मामला हो जाता है, तीसरे दिन फांसी पे क्यों नहीं चढ़ा दिया जाता? जिस दिन इस देश में न्याय होने लग जाएगी, समय पर होने लग जाएगी, तब ये इस प्रकार के नहीं होंगे, ऐसा मेरा मत है। ओम शांति शांति। आज संत समाज स्तब्ध है, आज हर एक सनातनी स्तब्ध है। उदयपुर शहर में दूसरी बार रखता हूँ, जो कि कन्हैयालाल अभी तक फांसी नहीं हुई है। मैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार से और उच्चतम न्यायालय से मांग करता हूँ कि कन्हैयालाल का अविलंब फांसी दिया जाए, जैसा कि 16 अगस्त को दिल दहलाने वाली घटना 15 वर्षीय, यह संयोग नहीं है, प्रयोग है। साफ शब्दों में बोलूं कि यह संयोग नहीं है, प्रयोग है। और कन्हैयालाल को मौत के घाट उतार दिया गया है। संत समाज, संपूर्ण विश्व के संत समाज हार्दिक संवेदनाएं व्यक्त करता है और संत समाज मांग करता है कि ऐसे विवश घटना करने वाले को अविलंब फांसी दिया जाए। मैं शोक संतप्त परिवार को हार्दिक संवेदनाएं व्यक्त करता हूँ और परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करता हूँ कि हे मेरे नाथ, इस संतप्त परिवार को असहनीय दुख दर्द को झेलने की क्षमता प्रदान करना। ओम शांति शांति शांति। सर्व समाज के सम्मानित जन, देवराज के सभी परिवारजन और उपस्थित सभी श्रद्धांजलि सभा में सम्मानित बंधु। देवराज हिंदू समाज का उगता हुआ सूरज था, मोची समाज का लाडला था, भाजपा का भविष्य था। ऐसा सभी धर्मों में कहते हैं कि जिस दिशा की ओर उसका अगला जीवन होगा, उसी दिशा की ओर उसके कदम होंगे। कल अखबार के अंदर भगवान राम का अभिनय करते हुए था। 2 दिन से जो छप रहा है वो हम देख रहे हैं कि वो नियमित अपनी टोली के साथ किन्हीं मंदिरों के अंदर हनुमान जी का पाठ कुछ न कुछ करता रहता था। मुझे पता नहीं, 16-17 तारीख को मुझे बताया, जैसा कि शिल्पा कह रही थी, 1 महीने तक ये बहन और भाई दोनों स्वेच्छा से आके कहा हम बैठेंगे ना, हम काम करेंगे। वो उसका चिंतन था। निश्चित रूप से समाज ने और उदयपुर ने एक नौनिहाल खो दिया है। सरकार ने, राज्य सरकार ने हर कदम पे मुख्यमंत्री जी से लेकर आदरणीय महामहिम जी ने हर घंटे की रिपोर्ट दी। जो कदम सरकार ने उठाए, जितने भी आवश्यक थे, जितने भी कड़े थे, वो सब उठाए। चिकित्सा के अंदर भी लास्ट तक अब इस बात का भरोसा पैदा नहीं हो रहा था कि एयर लिफ्ट से जिस चिकित्सालय तक पहुंचाएंगे उसमें 2.5-3 घंटे का समय लगेगा, वो हम बचा पाएंगे कि नहीं बचा पाएंगे, कहीं और इसके बीच अनहोनी नहीं हो जाए। इसलिए ये विलंब हुआ और जो चिंताएं आप सभी ने व्यक्त की है, वो सारी चिंताएं प्रशासन को और सरकार को होंगे तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं तो आपसे यही बात कहना चाहूँगा कि निश्चित रूप से सरकार से भी आग्रह करें कि उसकी मंशा कैसी थी, औपचारिक की परिभाषा उसका परीक्षण करने की आवश्यकता है और निश्चित रूप से भगवान ने उसको सद्गति प्रदान की होगी। और हम सभी, मैं, मेरी पार्टी और शहरवासी देवराज के परिवार के साथ है। जब भी जो भी उनकी ओर से बात उठेगी, हम निश्चित रूप से हमेशा से साथ रहे हैं, आगे भी रहेंगे। ओम शांति शांति शांति। आज
देवराज की इस श्रद्धांजलि सभा में उनके परिवारजनों को दुख सहन करने की भगवान शक्ति दे और देवराज की आत्मा को भगवान अपने चरणों में जगह दे, ऐसी भगवान से प्रार्थना करता हूँ। इस घटना की मुझे जानकारी मिली, निश्चित रूप से मैंने जिले के अधिकारी सारी चर्चा की और चर्चा के दूसरे दिन मैं खुद आया और आकर के मैंने मेडिकल टीम से भी चर्चा की, कलेक्टर से भी चर्चा की और मैंने कहा जितना संभव हो आप पूरा प्रयास करिए और किसी कीमत पर कोई कमी खामी न छोड़े। तो उन्होंने अपना पूरा प्रयास किया। जयपुर से टीम थी, उन्होंने भी कहा कि हम पूरा प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि हमने सरकार का प्रयास ये था कि बच्चे की जान बचे, हर संभव प्रयास किए, लेकिन पता नहीं भगवान की क्या मर्जी थी हमारे बीच में न रहे। मैं उस आत्मा को और परिवारजनों को भी ये दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करे, ऐसी भगवान से प्रार्थना धन्यवाद। और संपूर्ण उदयपुर से इस श्रद्धांजलि सभा में उपस्थित सभी भाइयों बहनों, वास्तव में मुझे 16 तारीख को ही दिल्ली एयरपोर्ट पर टेलीफोन मिला कि ऐसी कोई घटना विद्यालय में एक बच्चे ने दूसरे बच्चे को चाकू मारा और उसको हॉस्पिटल लेकर के ले नहीं बचाने का प्रयास कर रहे। मैंने डॉक्टरों से भी पूछा तो उस समय जो उन्होंने बात कही वो सबसे ज़्यादा चिंता का विषय। उन्होंने कहा कि इसका इतना ब्लड लॉस हो गया कि आधे घंटे से इसकी ब्लड की सप्लाई और ऑक्सीजन की सप्लाई बॉडी में बंद है। इस समय हॉस्पिटल आए हैं, उस समय इसकी पल्स, इसका हार्ट बीट सब खत्म हो चुका है। लगभग आधे घंटे तक एक के बाद दूसरे डॉक्टर ने प्रेस करके प्रयत्न किया और ईश्वर योग से उसकी धड़कन वापस आ गई। अब एकदम मन हुआ कि निश्चित रूप से ये अब बचाया जा सकता है, अब इसका इलाज हो सकता है। इलाज की दृष्टि से जो भी प्रयत्न हो सकते थे हो सकते। लेकिन यहाँ 2-3 सवाल प्रशासन के जो अधिकारी उनके सामने रखना चाहते कि उसके 20 कदम पर हमारा थाना है, जिसको हम पर्यटन थाना कहते हैं। जिन लोगों ने भी जिस एम्बुलेंस के लिए कॉल किया है, इसके कॉल किस आदमी ने रिसीव किया और उसके बाद उसकी एम्बुलेंस की एक्टिविटीज क्या हुई। जैसा मुझे बताया कि कोई 3 व्हीलर भी नजदीक में नहीं आ सका क्योंकि चारों तरफ जाम है और बच्चे को स्कूटी पर ले जाने वाले जो बच्चे हैं उनसे पूछते थे उसमें स्टाफ का कौन आदमी था और पब्लिक का कौन आदमी। जिन लोगों के ऊपर इसकी जिम्मेदारी जाती है उनका प्रयत्न कहाँ तक हुआ और कितना हुआ, इसको थोड़ा सा देखना चाहिए। और दूसरा, मैं विशेष करके, क्योंकि उदयपुर शहर पर्यटन का शहर, ये अमन चैन और शांति रहेगी तो हमारा रोजगार रहेगा। अगर इसमें एक घटना दुर्घटना होती है सारा शहर उजाड़ हो जाता है। और इसके लिए मैं आज यहाँ के प्रशासन से आग्रह करता हूँ कि आप 1 महीने का 15 दिन का समय दे दीजिए पूरे उदयपुर कि इलीगल हथियार जिसके पास थे वो सरेंडर कर दें। सरेंडर का जो उसका समय बढ़िया कराने में जा वो सरेंडर करा। पहला शहर बनाए कम से कम। राजस्थान सरकार से भी आग्रह करेंगे कि इन घटनाओं के पीछे सबसे ज्यादा अवैध हथियार है। इस बालक को ये ट्रेनिंग कहाँ से मिली कि चाकू से वार किया जाए और यहाँ वार किया जाए। और विद्यालय में अगर बच्चे हथियार लेकर के आ रहे हैं तो हमारी भी कोई जिम्मेदारी तो बनती है।
ये तो आज एक घटना हुई है, सैकड़ों घटनाएं हो जाएगी। बच्चे आपस में लड़ते हैं, ये तो एक प्रारंभ से देखा है, हमने भी देखा, आपने देखा। विद्यालय में झगड़ा भी हो जाता है, बच्चों से बच्चों में आपस में टकराव भी हो जाता है, लात घूंसे भी चल जाते हैं, मुक्केबाजी भी हो जाती है, दांत भी टूट जाते हैं, पर हथियार का प्रयोग नहीं। हथियार का प्रयोग हुआ है, इसको बहुत गहराई से समझने की आवश्यकता है। और भविष्य के लिए भी मॉडल शहर बनाने के लिए सबसे पहले शर्त, चाहे वो किसी भी धर्म और संप्रदाय का व्यक्ति हो, उसे मौका दे दो कि आप अपने हथियारों को अधिकृत रूप से या तो वेरीफाई करा दो या आप इसे सरेंडर कर दो। और नहीं तो हमारा भले 2 महीने लगे या 6 महीने लगे, हर घर का हम निश्चित रूप से हथियारों का छानबीन करेंगे। एक शहर मॉडल शहर बना दीजिए, संपूर्ण राजस्थान बच जाएगा, नहीं तो ये राजस्थान बचाना बहुत मुश्किल है। तो मैं सोचता हूं कि गलती चाहे किसी से भी हुई हो, वास्तव में पता नहीं इसके माता पिता को कितना धन्यवाद दूं कि इस बच्चे का नाम भी क्या अजीब रखा। अखबार में पढ़ते हुआ देवराज, पता नहीं किन नक्षत्रों में ना आपने इसका नामकरण संस्कार किया है, ये वास्तव में देवराज हो गया। आपने अपना बच्चा पैदा किया, अपना बच्चे को पाला है, लेकिन आज ये सारे उदयपुर के लिए देव का एक आकार बनकर के हमारे सबके सामने आया और सारे समाज को एक कर दिया है। सारे समाज के लोग, सब प्रकार के लोग, जाति वर्ण सब लोग वहां मौजूद थे इस बच्चे को बचाने के लिए, सद्भावना। तो इसके लिए तो मैं शहरवासियों को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूं कि आपकी इस उपस्थिति ने भी प्रशासन पर यह दबाव बनाया, जिसके कारण से इसको जो सहायता मिलनी चाहिए वो ठीक प्रकार से सहायता मिली। अगर ये दबाव भी आप लोग नहीं बनाते तो शायद हम इसको इतनी आर्थिक सहायता देने की स्थिति में भी नहीं होते, क्योंकि सरकार के नियम इतने कठोर हैं। और मैं धन्यवाद देता हूं कि प्रशासन ने प्राइवेट लोगों से भी मदद लेकर के सहायता करने का ये पहला प्रयोग किया है। और आज उस प्रयोग की एक राशि आपने दे के आए हैं भामाशाह से। इसका मतलब ये कि सारा शहर उस परिवार को मदद करना चाह रहा है, ये वो सोचता है कि मैं क्या मदद कर सकता हूँ। तो बहन तुमको और तुम्हें ये विश्वास दिलाते हैं कि हम आपके परिवार की बहबूदी के लिए हम सब जिम्मेदार हैं। देवराज तुम्हारा एकमात्र लड़का था, वो चला गया, उसकी पूर्ति तो हम नहीं कर सकते हैं। और हम सब लोग कोशिश करेंगे कि देवराज का जो काम था वो काम हम सब मिलकर के तुम्हारे परिवार के लिए जरूर करेंगे। भगवान ऐसी हमको ताकत देगा कि हम उसकी पूर्ति करेंगे, निश्चित रूप से करेंगे। और आपको स्वयं को लगेगा, आने वाला समय बताएगा कि वास्तव में देवराज का ये बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। ये देश में कोई को एक नई क्रांति और नया परिवर्तन लेकर के आएगा कि किस प्रकार से दुष्टों के ऊपर कंट्रोल किया जाए, किस प्रकार से इनको ठीक किया जाए। किस खुश मिजाज का व्यक्ति है, किस प्रकार का बालक है, और पढ़ाई में भी इतना निपुण था कि केवल उसकी कॉपी दोस्तों मांगी थी कि ये तेरी कॉपी मुझे दे आंसर बुक को, कि मुझे कुछ काम करना है। उसने कहा कि मेरी कॉपी तो किसी दूसरे को दी हुई है। बस ये कॉपी देना और न देना, एक होनहार बच्चा पढ़ाई में जिस प्रकार का निपुण था कि वो हर प्रकार से स्कूल में नेतृत्व करता था, हर प्रकार से लोग उसको, अध्यापक भी उसे पसंद करते थे। तो वास्तव में एक बहुत होनहार बच्चा चला गया इस नौकरी के समय में। मैं परिवारजनों को विश्वास दिलाता हूँ कि आपको जहाँ जिस जगह हमारी और मेरी व्यक्तिगत जरूरत में आपको महसूस हो, आप मेरे को सीधी बात करके जो कुछ भी मेरे लायक काम हो आप जरूर बताना। हम सब लोग मिलकर के देवराज की कमी को पूरा करने का प्रयास करेंगे। बाकी तो ईश्वर के हाथ है, जो कुछ भी हुआ है वो बहुत दुखद हुआ है, चाहे वो आपके साथ होता, चाहे मेरे साथ होता। ये देवराज सारा उदयपुर का बेटा बनकर के उदयपुर की जनता ने इसको जैसा आंखों पे बिठाया है, ऐसा भाग्यशाली शायद ये पहला बच्चा है जिसको उदयपुर की जनता ने इतना मन से प्यार किया है। मैं सोचता हूँ केवल आप और हम सब यहाँ श्रद्धांजलि सभा में सम्मिलित होकर के नहीं, तो वास्तव में हमेशा के लिए इस पर कैसे कंट्रोल हो, जिसके कारण से ये शांति अमन चैन पूरी शहर जो है ना वो अच्छा बन सके और ये उदाहरण बन सके सारे देश के लिए कि वास्तव में कानून व्यवस्था को ठीक सुचारू बनाने के लिए ये जो सबसे बड़ा जो दोष है उसको कैसे ठीक किया जाए।
और मैं सोचता हूँ कि अपराधी को दंड लेने का काम जिनका है, न्याय की व्यवस्था से वो जरूर मिले और कठोर से कठोर मिले। थोड़ा बहुत प्रशासन ने प्रयत्न किया इस प्रकार के अपराधियों के मकान पर बुलडोजर, आगे भी इस प्रकार की घटना, चाहे कोई भी किसी भी समाज का व्यक्ति इस प्रकार का जघन्य अपराध करता है, उसके घर पे भी बुलडोजर घूमना चाहिए, चाहे वो हिंदू का ही क्यों न हो। अपराधी किसी की जात नहीं होती है। अपराधी के साथ इसी प्रकार की शक्ति के साथ हमको पेश आने का एक क्रम उदयपुर की जनता में बने, आप सब प्रशासन वाले बने। ऐसे अपराधियों को इसी ढंग से निपटना चाहिए, तभी जाकर के समझ में आएगा कि अपराध का परिणाम क्या होता है। ओम शांति।